આસ્કરમાં આવી રહ્યા છે નેપાળમાં આંદોલન ને પગલે હિંસક સ્થિતિ વચ્ચે ગુજરાતીઓ પણ ફસાયા છે તેવો પવિત્ર કૈલાશ માનસરોવર પરિક્રમાયાત્રા 26મી ઓગસ્ટ 2025 ના રોજ શરૂ થઈ હતી તે માટે ગયા હતા અને તે સફળતાપૂર્વક પૂર્ણ થઈ ત્યારબાદ આજે ભારત પાછા ફરવાની અપેક્ષા રાખી રહ્યા હતા પરંતુ હાલમાં કાઠમંડુના એરપોર્ટ પર અનિશ્ચિતતાની સ્થિતિમાં અટવાઈ ગયા છે આ મુશ્કેલ પરિસ્થિતિમાં તેમને ભારત અને નેપાળ બંને દેશોની સરકારો પર પૂરો વિશ્વાસ છે કે આ બાબતનો વહેલી તકે ઉકેલ લાવવામાં આવશે અને અમને સુરક્ષિત રીતે વતન પાછા મોકલવામાં આવશે તો નેપાળમાં ચાલી રહેલી હિંસા અને વિરોધ પ્રદર્શનોની વચ્ચે વિરોધીઓએ હવે ભારતીયોને પણ નિશાન બનાવ્યા છે નેપાળના કાઠમંડુ જઈ રહેલા ભારતીય ટ્રકોને નિશાન બનાવવામાં આવ્યા છે વિરોધીઓએ ભારતીય ટ્રકોમાં તોડફોડ કરી છે અને તેમની બારીઓ તોડી નાખી છે અને ડ્રાઈવરોને ખરાબ રીતે માર પણ માર્યો છે સોનાલી સરહદ પર પહોંચેલા ટ્રક ડ્રાઈવરો સાથેની એક ખાસ વાતચીતમાં ડ્રાઈવરોએ જણાવ્યું કે તેમને ખૂબ માર મારવામાં આવ્યો છે ડ્રાઇવરોએ દરેકને નેપાળ ન આવવા માટે અપીલ કરી છે

મધુબનીને અડીને આવેલી નેપાળ સરહદ પર તકેદારી વધારી દેવામાં આવી છે એ સરહદી પોલીસ સ્ટેશનોને એલર્ટ પર રાખ્યા છે મધુબની જિલ્લા વહીવટી તંત્ર નેપાળમાં બગડતી પરિસ્થિતિને લઈને એલર્ટ પર છે તો મધુબની એસપીએ જયનગર પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારની બેટોનહા સરહદ પર બનેલી ચેકપોસ્ટનું નિરીક્ષણ કર્યું છે મધુબની જિલ્લાના જયનગર પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારથી માત્ર ત્રણ કિલોમીટર દૂર નેપાળના સિરાહા જિલ્લામાં પ્રદર્શનકારીઓએ હિંસક વિરોધ પ્રદર્શન કર્યું છે ત્યારબાદ મોડી સાંજે એસપી યોગેન્દ્રકુમારે સરહદનું નિરીક્ષણ કર્યું એસપી જણાવ્યું કે નેપાળમાં હિંસક વિરોધ પ્રદર્શનના કારણે મધુબની સરહદી વિસ્તારને હાઈ એલર્ટ પર રાખવામાં આવી છે સરહદ પર તૈનાત એસએસબી જવાનોને સતર્ક રહેવાની સૂચના પણ આપવામાં આવી છે बॉर्डर के हमारे जितने भी पुलिस स्टेशन है सभी को हम लोग ने हाई अलर्ट पे रखा हुआ है सभी हमारे एसडीपी और सर्कल इंस्पेक्टर और थाना प्रभारी इस समय सब लोग फील्ड में हैं खासतौर पर जो बॉर्डर के थाना है उसको मैंने आदेश दिया है कि दिन हो या रात हो लगातार वहाँ पे जो चौकसी हम लोग बरत रहे हैं एक्स्ट्रा फोर्स भी हम लोग ने यहाँ पे डिप्लॉय किया है और जो भी लोग आते हैं या जाते हैं सबको हम लोग स्ट्रिक्टली चेकिंग फिस्किंग करके ही आने जाने दे रहे हैं तो भारत ने बॉर्डर नजदीक आबेली नेपाल सीमा पर पण लोगों ने भारी तोड़फोड़ करी थी पुलिस स्टेशन में तोफानी टोडाए तोड़फोड़ करी आग लगा दी दी थी नेपालगंज के अंदर ट्रैफिक पुलिस का जो पोस्ट है उसमें आगजनी की गई तोड़फोड़ की गई प्रदर्शनकारियों ने किया अब हम आपको दिखाते हैं तस्वीर अंदर की हम हम एंटर कर रहे हैं ये देखिए ट्रैफिक प्रहरी पोस्ट नेपालगंज ऊपर देखिए जरा बोर्ड की तरफ उसके बाद यहाँ देखिए ये जो बाइक थी अंदर जिनका चलान हुआ था या फिर जो चलान का पैसा नहीं दे पाए उनकी ये बाइक है जिसमें आगजनी यहाँ पर की गई मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट से कहूंगा कि जरा अंदर की तस्वीरें दिखाएं यहाँ पर देखिए जो बाइक हर तरफ यहाँ पर है इस बाइक को सड़क पर पर खींचा गया जो जो उसको खींच नहीं पाए उसे अंदर ही आग के हवाले किया गया इसके अलावा देखिए यहाँ पर जो ये फूल के गमले हैं ये जो सजावट यहाँ पर की गई थी उसे भी यहाँ पर तोड़फोड़ किया गया ये सारा यहाँ पर कुछ देख पा रहे हैं ये फूल के गमले हैं जरा ये देखिए ये फूल के सारे गमले हैं ये तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं यहाँ पर देखिए ये तमाम चीजें जिनको आग के हवाले किया गया है इसके अलावा यहाँ पर देखिए तोड़फोड़ की गई है किस तरीके से मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट से कहूंगा कि जरा आगे आए आगे की तस्वीरें दिखाए ये पंखा पूरी तरीके से मुड़ चुका है जल चुका है आग यह इसमें आगजनी की गई थी इसके अलावा लाइट की थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है विजुअल समझने में अंदर अभी भी तपन है पूरी तरीके से आग के हवाले किया गया इस चौकी पोस्ट को अंदर अभी भी तपन है यहाँ पर देखिए हर चीज यहाँ पर अंदर जल चुका है इसके अलावा मैं आपको दूसरे कमरे की जरा तस्वीर यहाँ पर दिखाता हूँ दूसरे कमरे में भी यहाँ पर तोड़फोड़ की गई है जो ग्लासेस हैं विंडोज के जो खिड़कियों के जो ग्लासेस हैं इस ग्लासेस को तोड़ा गया है नीचे भी यहाँ पर ग्लासेस हर तरफ पड़े हुए हैं ये देखिए ये ग्लासेस ये ग्लासेस तोड़े गए हैं आसपास के लोग जो हैं अब चौकी में आकर चौकी का नजारा देख रहे हैं अब हम दूसरे तरफ की तस्वीर आपको दिखाते हैं यहाँ पर अंदर भी तोड़फोड़ की गई है जो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप बाइकें गिराई गई हैं कुछ बाइकें देखिए यहाँ पर पूरी तरीके से गिराई गई हैं पीछे की तरफ चौकी पोस्ट में भी आगजनी की गई है मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट से कहूंगा कि पीछे की तरफ की तस्वीरें दिखाएं ये देखिए ये पूरी तरीके से आगजनी यहाँ पर की गई है देखिए यहाँ पर तस्वीरों में ये बाइकें जलाई गई हैं आप लोग यहीं के लोकल हैं जी सर कल आगजनी हुई यहाँ पर हाँ हुई है सर आज आप लोग देखने के लिए देखने के लिए पहुंचे तो मुद्दे क्या-क्या हैं अब इसके है। लिए तो सरकार समझ सकती नेता लोग समझ सकते हैं हम लोग तो लोकल लोग लो क्या जनता लोग को क्या पता है सब चीज का जनता लोग हां गरीब आदमी कमा के खाएगा कि इसके चक्कर में पड़ेगा ताकि रात संसद भड़बड़ सडगी उठी हिंसा यथावत छे पीएम राष्ट्रपति निवास स्थान पर फुकी मारिया